सबसे पहले ये लड़की अपनी नाभि पर थोड़ी सी मिट्टी डाल देती है और कुछ पुतलों को भी खड़े कर देती है। अब ये कुछ ऐसा लग रहा है जैसे किसान खेत में काम कर रहे हैं। इसके बाद ये लड़की अपने पति की पलकों पर हल्का हल्का कलर लगा देती है और कुछ पुतलों को भी खड़े कर देती है। अब ये कुछ ऐसा लग रहा है जैसे कोई मैदान में सफाई कर रहा हो, लेकिन लास्ट वाला तो आपको पागल कर सकता है। लेकिन वो देखने से पहले आप लोग पानी और शराब में से किसको पीना पसंद करो? पानी को पसंद करने वाले इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। याद रहे ये काम सिर्फ वही करेगा जो पानी को पसंद करता है। शराब पीने वाला बेवड़ा नहीं या बेवड़े इस वीडियो से दूरी बनाए रखें। लास्ट में ये लड़की अपने पति की बाजू पर क्रीम लगा देती है और नीचे अलग अलग पुतलों को खड़े कर देती है। अब ये कुछ ऐसा लग रहा है जैसे कई सारे मिस्त्री दीवार